इसीलिए आपको टाटा सिएरा याद रखनी चाहिए। ये सिर्फ एक कार नहीं, एक एटीट्यूड था, एक रोड ट्रिपिंग आइकॉन। 90s में लॉन्च हुई, रगेड एसयूवी बोन्स के साथ रिबेलियस स्टाइल मिलाकर, ग्लास हैच, पॉपअप हेडलाइट्स, कैबिन जो दोस्त के लिविंग रूम जैसा फील। फैमिलीज, एडवेंचरर्स, टैक्सी ड्राइवर्स, सबको इसका कैरेक्टर पसंद था। आज ये रोलिंग मेमोरी है, रेयर पर अडोर्ड। सिंपलर ड्राइव्स, लाउडर स्टोरीज का स्नैपशॉट। और विंटेज कार टेल्स चाहिए? सब्सक्राइब करो, हमें 1K तक पहुंचने में मदद करो। चलो इन लेजेंड्स को जिंदा रखते हैं।